मैं कहा कुत्तियों की आवाज आ रही है, लगता है मेरी एक्स आ रही है। बेबी, मुझसे पहले तुम्हारे और कितने बॉयफ्रेंड थे? अरे बेबी क्या हुआ बताओ ना। रुक जाओ ना बाबू, किन नहीं हूँ। अरे साली ऐसे कितने थे? 35। नहीं बाबू। अबे फरहत भाई यार, कामिल को जेल हो गई। हाँ मुझे पता, जेल मेरी वजह से हुई है। मतलब? साला ज्यादा चालाक बन गया। मैं कह रही है यार मेहमान आए हमारे घर, गाड़ी की चाबी दे दे, नाश्ता लेने जा रही हूँ। मना कर दी, तेल ना और टंकी फूली उसकी गाड़ी में। उधर से यार ये एक मोटर चुतलों वाली लोंडिया, मैंने ऐसा करके उसकी चुतलों पे हाथ मारा और नाम उसका लगा दिया कामिल का। मैं इसने करा, पुलिस बुला के पहले तो उसमें डंडे मेरे, फिर जेल भिजवा दिया। बड़ा जलील है भाई, बड़ा हरामी निकला तू तो। दरिंदगी तो हमारे चेहरे से टपक। THAND शादीशुदा लोगों का पसंदीदा मौसम। शादीशुदा लोगों का पसंदीदा। ये तो ठंड हो गया कामिल भाई। हाँ तो शादीशुदा लोगों का पसंदीदा हो गया यार। कामिल भाई बहुत बढ़िया बात बताइए तुमने। यार हमारी शादी कब होगी? जल्दी हो जाएगी यार। हो जाएगी, सबर कर ले। बड़ा मस्त कर दिया। BESTFRIEND नस नस से वाकिफ। नस नस से वाकिफ। बेस्ट फ्रेंड हो गया। हाँ तो नस नस से वाकिफ हो गए। तुम ना मेरे नस नस से वाकिफ सालो। सबको एक दूसरे के राज पता है सारे। बेबी मैं क्या सोच रहा था, हम लोग ना एक कुत्ता पाल लेते हैं यार। बेबी पहले ना तुम मुझे ही पाल लो। नहीं बाबू, कुतिया नहीं, कुत्ता ही पालेंगे। कैसी बातें कर रहे हो तुम? हाँ कुत्ता पालेंगे। कुत्तू तो कुतिया आया, तुझे पाल के तू वफादार भी ना साली, जाने किसके सुहेल के साथ भी जा रही तू। आज तो तुझे मैं शक्ल नहीं दिखाऊंगी अपनी। मत दिखाइए, जा दफा हो जाए यहाँ से जा। JACKET। पहन लो सालों ने, ठंड में मर जाओगे। पहन लो सालों ने ठंड में। अबे यार सुहेल भाई, ये तो जैकेट हो गया। हाँ तो सालों पहन लो ना, ठंड में मर जाओगे। दोनों ना पहने पड़े। खुद ने तो पहनने लगी, हमें बता रहे हो। मेरी तो सेटिंग आने वाली, नक्शेबाजी दिखानी है उसे। तो हमारी भी सेटिंग आने वाली, हम भी नक्शेबाजी दिखा लेंगे। मेरी तो कोई है ही ना भैया, मैं पहन लूँ जाके। ये जो वीडियो देख रही है इन्हें भी ना पहनने की। हाँ पहन ले भैया, ठंड में मर जाएगा ना तो। मत दिखा पहनिया जाके। जा रही हूँ यार। SISTER कुतिया। सिस्टर हो गया यार। हाँ तो हमारी सिस्टर कुतिया ही है। सही कह रहा हूँ सुहेल भाई, बिल्कुल। हमें कुत्ता कुत्ता कर रहे हैं, हम भी कहना कुतिया। ओह मास्टर जी बिल्कुल एकदम बात बिल्कुल सही कह रहा हूँ सुहेल भाई।